السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود، إذ هم عليها قعود، وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود، وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرین، آج کے اس ایپیسوڈ میں جو سچے واقعات کی سیریز کا 11th ایپیسوڈ ہے، میں خلیل الرحمن سنابلی آپ تمام احباب کا، مردوں کا، خواتین کا استقبال کرتا ہوں، اہلاً وسہلاً مرحبا کہتا ہوں. آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم آپ کے سامنے قرآن مجید کی ایک سورہ، سورۃ البروج میں جو 30th پارے کی سورہ ہے، اس میں ایک واقعے کی طرف اللہ نے اشارہ کیا ہے. جیسا کہ آیت کریمہ میں نے پڑھی خطبہ مسنونہ کے بعد، اللہ فرماتے ہیں قتل اصحاب الاخدود، خندق والے قتل کر دیے گئے. النار ذات الوقود، جو خندق بھڑکائی ہوئی آگ والی تھی. اذ هم علیہا قعود، اور اس پر یعنی اس کے آس پاس وہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے جنہوں نے اس آگ کو بھڑکایا تھا. وہم علی ما یفعلون بالمؤمنین شہود، اور جو کچھ وہ مومنوں کے، مسلمانوں کے ساتھ کر رہے تھے وہ مشاہدہ بھی کر رہے تھے، دیکھ بھی رہے تھے. وما نقموا منہم الا ان یؤمنوا باللہ العزیز الحمید، ایسا ان لوگوں نے ان مسلمانوں کے ساتھ کیوں کیا؟ صرف اس وجہ سے، یہ بدلہ، یہ سزا صرف اس وجہ سے انہوں نے دیا مسلمانوں کو کیونکہ وہ اللہ پر ایمان لے آئے. العزیز الحمید، جو اللہ غالب ہے، لائق تعریف ہے. سوال یہ ہے کہ کون سا واقعہ ہوا؟ اللہ نے اختصار کے ساتھ بیان کیا، صرف اشارہ کیا کہ خندق والے قتل کر دیے گئے. ابھی کون لوگ تھے، ان کے ساتھ کیا معاملہ پیش آیا، کس جرم میں، کس وجہ سے اور کن لوگوں نے قتل کیا ہے، یہ ساری چیزیں اللہ نے بیان نہیں کی ہیں. پھر کس نے بیان کی؟ اللہ کے پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ کے اندر اس کی پوری تفصیل بیان کی ہے کہ کیا ہوا تھا، کیسے ہوا تھا، کیوں ہوا تھا. آئیے آج میں آپ کے سامنے یہ خوبصورت سا قصہ جس میں عبرت ہے، نصیحت ہے، ہم مسلمانوں کے لیے پیغام ہے، وہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، صحیح مسلم کی حدیث نمبر 3005، کہتے ہیں صحابہ سے کہ میرے صحابہ، تم سے پہلے کسی دور میں ایک بادشاہ تھا جس بادشاہ کے پاس ایک جادوگر تھا. وہ جادوگر کاہن، نجومی، سب کا کام کرتا تھا. وہ جب بوڑھا ہو گیا تو اس نے بادشاہ سے کہا کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں، میں کمزور ہو گیا ہوں، یعنی میری موت کا وقت قریب آ گیا ہے، کہ آپ مجھے کوئی لڑکا دے دیجئے تاکہ میں اپنا علم اسے سکھا دوں، ٹرانسفر کر دوں، جو میرے بعد آپ کے کام کرے گا، میرا وارث بنے گا اور قوم کے علاقے کے کام آئے گا. چنانچہ بادشاہ نے اسے ایک لڑکا لا کر دے دیا. اب یہ آدمی، یہ جادوگر، اس کو اپنا علم سکھانے لگا، جادو کی تعلیم دینے لگا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ لڑکا، وہ بچہ جس راستے سے آتا تھا، اسی راستے میں ایک راہب، ایک عالم کا اس دور میں جو دین تھا، اس کا جانکار بھی اسی راستے پر رہا کرتا تھا. یہ لڑکا اس کے پاس بھی جانے لگا، اس کی بات بھی سنتا تھا اور ادھر جا کر جادو بھی سیکھتا تھا جادوگر کے پاس. چنانچہ جب جادوگر کے پاس پہنچنے میں لیٹ ہو جاتا تھا تو جادوگر پوچھتا تھا کہاں تھا، اس کو مارتا تھا، سزا دیتا تھا. تو ایک دن راہب کے پاس، یعنی اس عالم کے پاس، اس بچے نے یہ شکایت کی کہ میں آپ کے پاس آتا ہوں تو ادھر جانے میں لیٹ ہو جاتا ہوں،
और उधर जाना मेरे लिए ज़रूरी है क्योंकि मेरे घर वाले बेचते हैं और बादशाह ने रखा हुआ है, मैं नहीं गया तो परेशानी होगी, क्या करूं, और मैं आपके पास भी आना चाहता हूं, आपको छोड़ना नहीं चाहता। तो राहिब ने कहा, बेटे जब बादशाह के पास उसके महल में यानी जादूगर के पास जाओ तो उससे कहना, वो पूछे कि लेट क्यों आए, देर से क्यों आए, तो कहना कि घर वालों ने रोक लिया था। और जब घर देर से पहुंचो तो घर वाले पूछे कि लेट क्यों आए, देर से क्यों आए, तो कहना कि जादूगर ने रोक लिया था। ये प्रॉब्लम का सलूशन मिल गया। चुनांचा बच्चा आता रहा, सीखता रहा, जादूगर के पास भी जाता रहा, वहां भी सीखता रहा। एक दिन उसे मौका मिल गया कि वो देखे कि कौन सच्चा है और कौन झूठा है। आया राहिब आलिम सच्चा है या वो जादूगर काहिन और नुजूमी सच्चा है, कौन सच्चा है, किसका इल्म सच्चा है, कौन हक पर है। उस बच्चे को परखने का मौका मिल गया। मौका कैसे मिला? अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक दिन वो रास्ते में आ रहा था तो देखा उसने भीड़ लगी हुई है। भीड़ क्यों लगी हुई है? पता किया तो पता चला कि एक किसी बड़े जानवर ने, मौजी जानवर ने, खतरनाक जानवर ने लोगों का रास्ता रोका हुआ, वो रास्ते में है। लोग रास्ता पार करने से डर रहे हैं कि कहीं वो जानवर उन्हें तकलीफ ना दे दे। चुनांचे उसने अपने दिल में ठान ली कि आज मैं पता करके रहूंगा कि कौन सच्चा है, ये राहिब सच्चा है कि ये काहिन और जादूगर सच्चा है। चुनांचा उसने एक बड़ा सा पत्थर लिया और पत्थर लेने के बाद उसे उठाया और उठाते वक्त दुआ किया कि अल्लाह अगर तेरे नज़दीक राहिब का मामला, इस आलिम का मामला जादूगर के मामले से अच्छा है, बेहतर है, तो अल्लाह तू इस जानवर को मेरे पत्थर मारने की वजह से हलाक कर दे, उसे मार दे, ख़त्म कर दे। चुनांचा उस बच्चे ने पत्थर उठाकर मारा, वो जानवर मर गया, कत्ल कर दिया गया उसका, और लोगों के लिए आने जाने का रास्ता खुल गया। उस बच्चे को ये यकीन हो गया कि ये राहिब ही सच्चा है, जादूगर सच्चा नहीं है, उसका इल्म सच्चा नहीं है, उसका दीन सच्चा नहीं है। चुनांचा राहिब के पास आया ये बच्चा और पहुंचते साथ ही राहिब को पूरी बात बताई कि ऐसा आज रास्ते में हुआ और मैंने ये काम किया, अल्लाह का नाम लेकर मैंने पत्थर मारा और मुझे यकीन हो गया कि आप सच्चे हैं, आपका दीन सच्चा है, आपका इल्म सच्चा है, अब मैं क्या करूं। राहिब ने बच्चे से कहा कि मेरे बेटे आज तू मुझसे अफजल हो गया है, मुझसे बेहतर हो गया है, अब तेरी एक अजीम शान बनने वाली है, तेरा एक ऊंचा मकाम बनने वाला है। वह इन्नका सतुबतला, और अब तुझे कई आजमाइशों से, कई इम्तिहान से गुजरना पड़ेगा, और याद रख अगर तेरी कोई आजमाइश हो बादशाह के पास, पता चल जाए कि इस बच्चे ने ऐसा किया है, जादूगर के पास आना छोड़ दिया है, तो मेरे बारे में मत बताना कि फला राहिब ने मुझे ये इल्म सिखाया, इस दीन के बारे में जानकारी दी, मेरे बारे में उसे खबर मत देना और अपना मामला निपटा लेना। अब हुआ क्या, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की मर्जी से, इधर ये बच्चा जो अभी छोटा सा है, ये बच्चा कोढ़ की बीमारी वालों को ठीक कर रहा है, सफ़ेद दाग की बीमारी वालों को ठीक कर रहा है, नाबीना लोगों की बीनाई उसकी दुआ से वापस आ जा रही है, ऐसे कई काम, कई करामतें उसके हाथ पर अल्लाह ने जाहिर कर दी। पूरे माशरे में, पूरे समाज में उसका ढढोरा पीट दिया गया, मशहूर हो गया कि एक बच्चा है जो इस तरीके के काम करता, लोग आते थे उससे शिफा लेकर जाते थे, वो अल्लाह का नाम लेकर दुआ करता था और अल्लाह उस दुआ को कबूल करके उसके हाथ पर शिफा देता था। उस दौर का जो बादशाह था, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उसका एक साथी था, जलीस था, दोस्त था, वो अंधा था। बहुत सारा तोहफा लेकर वो इस बच्चे के पास आया, अंधे को क्या चाहिए, दो आंख है। वो आदमी जो अंधा था वो उस बच्चे के पास पहुंचा और कहा कि आप के बारे में बहुत सुना है, आप मेरी बिनाई वापस कर दीजिए, मैं आपको बहुत सारा दूंगा, बहुत सारी चीज़ें अता करूंगा। बच्चे ने कहा मैं कुछ नहीं करता, मैं कुछ नहीं करता, जो कुछ होता है वो अल्लाह करता, मैं ठीक नहीं करता, बीमारी दूर करने वाला मैं नहीं हूँ, मैं शिफा देने वाला नहीं हूँ, शिफा देने वाला अल्लाह है, दुआ मैं करता हूँ, शिफा अल्लाह देता है। अगर तुम ईमान ले आते हो अल्लाह पर, फ़ैन आमन छबिल्लाही, अगर तुम अल्लाह पर ईमान ले आए तो मैं अल्लाह से दुआ करूँगा, अल्लाह तुम्हें शिफा दे देगा। चुनांचा वो अल्लाह पर ईमान ले आया, वो जो बादशाह का दोस्त था वो अल्लाह पर ईमान ले आया, इस बच्चे ने दुआ किया, अल्लाह ने उसकी बिनाई वापस कर दी। अब ये जो चीज़ नहीं देख सकता था अब देख रहा है। चुनांचा मामूल के मुताबिक, रूटीन के मुताबिक अगले दिन दरबार में पहुंचा, बादशाह के पास बैठा हुआ, बादशाह ने देखा अरे ये तो कल तक अंधा था
आज इसकी बिनाई सलामत है, ये देख रहा है, देख देख कर बात कर रहा है। कहा ये कैसे हुआ? मन रद्दा बसरा का, किसने तेरी बिनाई लौटा दी? तो उसने कहा कि मेरे रब ने मेरी बिनाई वापस कर दी है। बादशाह ने हैरान होकर वाला का रब्बुन गैरी, मेरे अलावा भी तेरा कोई रब है, कौन है वो? तो उसने कहा रब्बी व रब्बुकल्लाह, सिर्फ मेरा रब नहीं है वो, मेरा और तुम्हारा रब, दोनों का रब, हम सब का रब अल्लाह है। उसी अल्लाह ने मुझे शिफा दिया है। चुनांचा बादशाह ने उसको सजा दी, उसके लिए सजा का ऐलान किया कि ये दूसरे रब को मानता है, मुझे रब नहीं मानता, मुझे मालिक नहीं मानता। सजा दिलाई इतनी कड़ी, इतनी सख्त और परेशानी वाली सजा कि उस इंसान की, उस बादशाह के दोस्त की जबान से निकल गया कि उस बच्चे ने दुआ किया मेरे लिए, उसके हाथ पर मैं ईमान ले आया हूं और उसने मुझे शिफा दे दी। उसकी दुआ से शिफा मिल गई। चुनांचा बच्चे को लाया गया और बच्चे से उसने सवाल किया बादशाह ने कि तुम ऐसा और ऐसा करते हो? कहा मैं नहीं करता, मैं तो सिर्फ दुआ करता हूँ, मेरा रब शिफा देता है, मेरा रब बीमारों की बीमारी को दूर करता है, वही मेरा रब है, वही पूरी कायनात का रब है, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं करता, मैं सिर्फ दुआ करता हूँ। चुनांचा बादशाह ने उसके लिए भी सजा का ऐलान किया। उसको भी सजा, परेशानी, मुश्किल बर्दाश्त करनी पड़ी, यहां तक कि इतनी कड़ी सजा मिली, इतनी सख्त सजा दी जाएगी और उस वक्त तक दी जाने लगी कि तुम्हें ये सब किसने बताया, तुम्हें छोटे से बच्चे हो, तुम्हें इतनी जानकारी कहां से हो गई, इतना सब कुछ तुम्हें कैसे पता चल गया, तुम्हारे पास ये तो जानकारी आई नहीं होगी, किसने तुमको ये सारा इल्म दिया है? चुनांचा उस बच्चे की जबान से निकल गया कि फला राहिब से मैंने ये इल्म सीखा है। राज जाहिर हो गया, राज खुल गया। चुनांचा उस राहिब को लाया गया, बादशाह के दरबार में राहिब को पेश किया गया, राहिब से सवाल किया गया और उससे कहा गया कि पलट आओ, उस रब को छोड़कर मुझे रब मान लो। उसने कहा यह मुमकिन नहीं है। चुनांचा बादशाह ने उसके लिए सजा का ऐलान किया कि इसको आरे से चीर दिया जाए, इसके जिस्म के दो टुकड़े कर दिए जाएं। चुनांचा भरी महफिल में उस राहिब के जिस्म के दो टुकड़े कर दिए गए, लेकिन उसने अल्लाह की रुबूबियत, उसकी उबूदियत, उसकी उलूहियत से मुंह नहीं मोड़ा और बादशाह को रब ना मानकर अल्लाह को अपना रब तस्लीम किया और अपनी जान अल्लाह के हवाले कर दी। उसके बाद उसे अंधे से भी, जिसकी बिनाई वापस आ गई थी उस बच्चे की दुआ से, उससे भी कहा गया कि तुम भी पलट आओ, तुम भी उस रब को छोड़कर मुझे रब मान लो, वरना तुम्हें भी ऐसी सजा मिलेगी। कहा मैं पलट नहीं सकता, मैं अपने उस रब को छोड़ नहीं सकता। चुनांचा उसके लिए भी उसी सजा का ऐलान किया गया और उसके भी जिस्म को आरे से दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया और इस बंदे ने भी अपनी जान अल्लाह के हवाले कर दी और तौहीद पर उसका इंतकाल हुआ, शहीद हो गया वो। अब इस बच्चे के बारे में बादशाह ने क्या फैसला किया? इसके लिए कत्ल का मौका नहीं दिया, क्योंकि ये बच्चा है, छोटा सा नन्हा सा बच्चा, अगर उसको उसी तरीके से कत्ल किया जाता तो मुमकिन है लोग भड़क जाते, कोई एतराज करता। इसलिए बादशाह ने अपने चंद साथियों से कहा कि इसको ले जाओ, पहाड़ की चोटी पर पहुंचो और वहां से इसे ढकेल दो, धक्का दे दो, पहले इसके सामने ऑफर रखो कि उस रब को छोड़कर मुझे रब मान ले, अगर मानता है तो ठीक है वापस ले आओ, अगर नहीं मानता है तो वहीं से धक्का दे दो। चुनांचा बच्चे को ये लोग पहाड़ पर लेकर चले गए। पहाड़ पर पहुंचे तो बच्चे ने दुआ किया, अल्लाहुम्म इक्फिनीहिम बिमा शीता, अल्लाह तू मेरे लिए इनके सिलसिले में काफी हो जा, जैसा तू चाहे, जैसी तेरी मर्जी, अल्लाह तू इनके लिए काफी हो जा। चुनांचा अल्लाह काफी हो गया, अल्लाह ने पहाड़ को हुक्म दिया, पहाड़ में हरकत हुई, पहाड़ में लर्जिश हुई, पहाड़ हिलने लगा, वो सारे लोग गिर गए जो बच्चे को लेकर गए थे, बच्चा सही सलामत वापस आ गया। बादशाह के पास फिर पहुंचा, उसी दरबार में फिर पहुंचा, बादशाह ने देखा अरे ये बच्चा तो हाजिर है, मेरे साथी गायब है। कहा वो सारे लोग क्या हुए? तो उस बच्चे ने जवाब दिया कफा निहिमुल्लाह, अल्लाह उनके सिलसिले में काफी हो गया, अल्लाह ने उन सब की खबर ले ली। फिर बादशाह ने कहा अपने साथियों से कि ले जाओ इसे, कश्ती में बिठाओ, बीच समंदर में ले जाकर इसके सामने ऑफर रखो कि अपने रब को छोड़कर मुझे रब मान ले, मान जाता है तो ठीक है, वरना उसे समंदर में फेंक दो, ये वहीं मर खप जाएगा। चुनांचा फिर से इसके साथी लेकर कश्ती में सवार होकर समंदर में गए
और समंदर में कश्ती में जब पहुंचे, फिर से उस बच्चे ने दुआ किया, अल्लाहुम्मा क़फ़िनीहिम बिमा शीता, अल्लाह तो इनके सिलसिले में मेरे लिए काफ़ी हो जा जैसा तू चाह, अल्लाह इनकी खबर ले ले। अल्लाह ने खबर ली और कश्ती पानी में डूब गई और इस बच्चे की अल्लाह ने हिफाजत की, वो सारे लोग डूब गए और ये बच्चा सही सलामत फिर से बादशाह के दरबार में आया। बादशाह ने फिर पूछा कि ऐसे कैसे तुम फिर बच गए, मेरे साथी कहाँ है? इस बच्चे ने जवाब दिया कि अल्लाह उनके सिलसिले में काफ़ी हो गया, अल्लाह ने उनकी खबर ले ली। फिर बच्चे ने खुद ऑप्शन रखा, कहा बादशाह अगर आप मुझे कत्ल करना चाहते हैं तो ये सारे तरीक़े काम नहीं आने वाले हैं, एक तरीक़ा मैं बताता हूँ, वो तरीक़ा आप अपना लीजिए। कहा क्या तरीक़ा है? कहा पहले तो एक काम करें, मुझे सूली की तरह किसी तने पर किसी दीवार पर लटका दें, फिर उसके बाद मेरे तरकश से एक तीर निकालें और मेरे उस तीर को कमान के बीच में रखकर ये जुमला कहें, बिस्मिल्लाही रब्बिल गुलाम, अल्लाह के नाम से जो इस बच्चे का रब है, और ये जुमला कहने के बाद आप तीर चलाएं, आपका काम पूरा हो जाएगा। चुनांचा ऐसा ही किया गया, बच्चे को दीवार में या लकड़ी के तने पर चुन दिया गया, सूली नुमा लटका दिया गया, उसकी तरकश का तीर लिया गया, कमान में डाला गया और बिस्मिल्लाहि रब्बिल गुलाम कहकर वो तीर चलाया गया। वो तीर बच्चे की कनपटी पर लगा और उसकी वजह से उसका इंतकाल हो गया, अल्लाह की राह में वो शहीद हो गया वो बच्चा। जब लोगों ने ये मंज़र देखा, लोगों ने ये सीन देखा कि ऐसा हो गया है, बच्चे के तरीक़े पर बादशाह ने अमल किया, अब तक सारी तदबीरें इसकी नाकाम हो रही थी, जैसे ही बच्चे के तरीक़े पर अमल किया और ये जुमला कहकर बिस्मिल्लाह रब्बिल गुलाम तीर मारा गया कि अल्लाह के नाम से जो बच्चे का रब है, तीर मारा गया तो ये बच्चा कत्ल हो गया, ये बच्चा मर गया। हो ना हो इस नाम में कोई ताकत है, इस नाम में कोई ना कोई करामत है, इस नाम में कोई ना कोई चीज़ ज़रूर छुपी हुई है। चुनांचा सारे लोगों ने जो वहाँ पर मौजूद थे ऐलान कर दिया, आमन्ना बिरब्बिल गुलाम, आमन्ना बिरब्बिल गुलाम, आमन्ना बिरब्बिल गुलाम, हम इस बच्चे के रब पर ईमान लाते हैं, हम इस रब के बच्चे पर ईमान लाते हैं, और सारे लोग मुसलमान हो गए, सारे लोगों ने कलमा पढ़ लिया, अल्लाह पर ईमान ले आए। बादशाह हैरान हो गया, बादशाह की परेशानी बढ़ गई, बादशाह मज़ीद परेशान हो गया कि अरे जिस चीज़ से मैं लोगों को बचा रहा था और जिस चीज़ से इस बच्चे को मना कर रहा था, जिसकी वजह से मैं इस बच्चे को कत्ल करना चाहता था, एक कत्ल से पूरा इलाका उसी पर फरेश्ता हो गया और इस बच्चे के रब पर पूरा इलाका मुसलमान हो गया। चुनांचा उस बादशाह ने खंदक खोदने का हुक्म दिया कि खंदक खोदी जाए, गढ़ा खोदा जाए, गढ़ा खोदने का हुक्म दिया, गढ़ा खोदा गया, उसमें आग जलाने का, लकड़ियां जलाने का हुक्म दिया गया, लकड़ियां जलाई गई, आग के शोले उठने लगे, आग के शोले भड़कने लगे और बादशाह ने हुक्म दिया कि जितने लोगों ने इस बच्चे के रब पर, जितने लोगों ने ईमान लाया है, जितने लोगों ने अपना दीन छोड़ा है, इन सब को एक एक करके इस आग के अंदर डाला जाए, कोई दीन छोड़ देता है तो उसे भी छोड़ दिया जाए, और कोई ये दीन छोड़कर हमारा दीन नहीं इख्तियार करता है, उसे खंदक में डाल दिया जाए, आग के हवाले कर दिया जाए। चुनांचे लोग आते रहे और खंदक में कूदते रहे, उन्हें डाला जाता रहा, अपने आप को अल्लाह के हवाले करते रहे, अल्लाह की राह में शहीद होते रहे, अपनी जान अल्लाह के सुपुर्द करते रहे, सारे लोग आते रहे, कूदते रहे, जाते रहे और शहीद होते रहे कि इसी असना में एक औरत आई जिसकी गोद में एक बच्चा था, दूध पीता हुआ बच्चा उसकी गोद में था, फतकासत हदीस का लफ्ज है कि वो औरत ठिठकी, यानी उसके ईमान में शक नहीं था, उसके ईमान में कोई कमी और नक्स नहीं था, लेकिन बच्चे की मोहब्बत में कि मेरे साथ एक नन्हा सा बच्चा है, वो जरा रुकी, जरा ठिठकी, जरा ठहरी कि मेरा बच्चा है, नन्हा सा है। चुनांचा अभी वो ठहरी थी कि वो गोद का बच्चा, दूध पीता हुआ बच्चा पुकार उठता है, या उम्मा इस्बिरी फइन्नकी अलल हक, ऐ मेरी अम्मी जान, ऐ मेरी माँ, सब्र करो, आप हक पर हो, बेधड़क इस आग के अंदर कूद जाओ, तुम्हें किसी तरह का शक,
किसी तरह का डाउट तुम्हारे दिल में नहीं आना चाहिए। ये दूध पीता हुआ बच्चा अपनी जबान से ये अल्फाज निकालता है। सही मुस्लिम की हदीस के हवाले से आपके सामने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पेश की गई, चुनांचा वो औरत भी उस आग के अंदर कूद गई। इसी वाक़े का तस्करा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरे बुरूज की इन आयात में किया है कि खंदक वाले कत्ल कर दिए गए। उनकी परेशानी या उनका मसला या उनका जुर्म सिर्फ इतना था कि उन लोगों ने अल्लाह को अपना रब मान लिया था, बादशाह को अपना रब मानना छोड़ दिया था, तर्क कर दिया था। इसलिए इन दुनिया परस्तों ने, इन दुनिया मांगने वाले लोगों ने, बादशाह और उसके साथियों ने, सब ने मिलकर इन ईमान लाने वालों को शहीद कर दिया, आग के हवाले कर दिया, उन्हें जला दिया गया। मेरे भाइयों, बुज़ुर्गों, मोहतरम माओ और बहनों, मोहतरम नाजरीन, हमारे लिए इस वाक़े में बहुत सारा पैगाम है, बहुत सारे मैसेजेस हैं। मैसेज ये है, पैगाम ये है कि हम सही इल्म सीखने की कोशिश करें, जो इल्म हमारे लिए दुनिया में भी फ़ायदेमंद हो, आखिरत में भी फ़ायदेमंद हो। हम अपने रब को पहचानें, अपने रब की पहचान हम और आप करें, और पहचान होने के बाद हम उसी रब का ग़ुलाम बन जाएं, उसी रब को मानने वाले और उसी रब की मानने वाले बन जाएं। जैसा वो रब हमें कहता है वैसा हम करें, और जैसा हमें देखना चाहता वैसा अपने आप को बना लें। इसी तरीके से एक मैसेज, एक पैगाम ये मिलता है कि ईमान के, इस्लाम के, दीन के रास्ते में कितनी भी परेशानियाँ, कितने भी बड़े बड़े मशाकिल, कितनी बड़ी बड़ी आफतें क्यों ना आ जाएं, लेकिन आप दीन का दामन, अल्लाह का दीन, अल्लाह की रस्सी को कभी भी ना छोड़ें, इस्तकामत इख्तियार करें। कुल आमंतु बिल्लाहि सुम मस्तकीम, आपने कह दिया कि मैं अल्लाह पर ईमान ले आया, तो फिर उस पर जम जाइए, उसी पर ठहर जाइए। दुनिया कुछ भी कहती रहे, दुनिया आपको कुछ भी कोसती रहे, दुनिया आपको कितनी भी सज़ा देती रहे, लेकिन अल्लाह के फ़ैसले पर आप साबिर रहें, अल्लाह के फ़ैसले पर शाकिर रहें, अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें, और अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दें। वो रब आपको ज़ाय नहीं होने देगा, वो रब आपको बर्बाद नहीं होने देगा, वो रब आपको आखिरत में ज़रूर कामयाबी अता करेगा। ये इस वाक़े का पैगाम था जो आपके हवाले किया गया। पूरा वाक़ा सही मुस्लिम की हदीस नंबर 3005 के हवाले से आपके सामने पेश किया गया। हम भी इबरत हासिल करें, नसीहत हासिल करें, अपने आप को सच्चा, पक्का, सही मानों में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाला बनाएं, सही मानों में कुरान और हदीस के मुताबिक चलने वाला अपने आप को बनाएं, और अपनी इस्लाह करें, अपने अकीदे की इस्लाह करें, अपना ईमान चेक करें, अपना अकीदा चेक करें, कहीं हमारे ईमान में कोई कमी तो नहीं है, कोई ऐब तो नहीं है, कहीं हमारा अकीदा कमज़ोर तो नहीं है, और फिर उसके बाद अपनी इस्लाह करके अपने आप को सिरात मुस्तकीम पर चलाने की कोशिश करें, और इस तरीके के वाक़ियात को आप पढ़ें, सुने, समझें, उससे जो इबरतें हैं, नसीहतें मिलती हैं, उन्हें अपनी ज़िंदगी में दाखिल और शामिल करने की कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, अल्लाह मुझे और आपको कुरान और हदीस के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने, अपनी इस्लाह करने, अपने अकायद की इस्लाह करने और अपने ईमान में इजाफा करने की अल्लाह हम सभी को तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह आइंदा एपिसोड में हम फिर से एक खूबसूरत वाक़े के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हम और आपको सुनने, समझने, अमल करने और इन बातों को दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबील करीम। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।